परमात्मा में ध्यान लगाने का मन बहुत कर रहा है। मैं देखूं जिस और सखी, मैं देखूं जिस और सखीरी, सामने मेरे सांवरिया, सामने मेरे सांवरिया। मैं देखूं जिस और सखीरी, मैं देखूं जिस और सखीरी, सामने मेरे सांवरिया, सामने मेरे सांवरिया। प्रेम ने जोगन मुझे को बनाया, प्रेम ने जोगन मुझे को बनाया, तन तो फूका मन को जलाया, प्रेम के बस में, प्रेम के बस में डूब गया दिल, जैसे जल में गागरिया, सामने मेरे सांवरिया। मैं देखूं जिस और सखीरी, मैं देखूं जिस और सखीरी, सामने मेरे सांवरिया, सामने मेरे सांवरिया। रो रो कर हर दुख सहना है, रो रो कर हर दुख सहना है, दुख सह सह कर चुप रहना है। कैसे बताऊं, कैसे बताऊं, कैसे बिछुड़ी पी के मुख से बांसुरिया, सामने मेरे सांवरिया। मैं देखूं जिस और सखीरी, मैं देखूं जिस और सखीरी, सामने मेरे सांवरिया, सामने मेरे सांवरिया। दुनिया कहती मुझको दीवानी, दुनिया कहती मुझको दीवानी, कोई ना समझे प्रीत की वाणी, साजन साजन
साजन साजन रटते रटते मैं तो हो गई बावरिया। सामन मेरे सांवरिया, मैं देखूं जिस और सकीरी, मैं देखूं जिस और सकीरी, सामने मेरे सांवरिया। सामने मेरे सांवरिया, सामने मेरे सांवरिया। हाँ, जब से मेरे पिता कुशल ध्वज ऋषि ने प्रण किया है कि मेरे पति विष्णु भगवान होंगे, तब से मैं उन्हीं के ध्यान में जीवन बिता रही हूं। सारे संसार का मुख मोड़कर उन्हीं के चरणों में लो लगा रही हूं। परंतु परमेश्वर ने अब तक मुझ पर कृपा नहीं की। निराशा के अंधकार में आज तक आशा की ज्योति नहीं डाली। समाया हर समय नजरों में भगवान रहता है, उसी की है लगन मन में, उसी का ध्यान रहता है। बनूं मैं तेरी चरणों की, यही आशा यही इच्छा, मरण हो उसके चरणों में, यही अरमान रहता है। जुदाई हर घड़ी की अब मुझे बेचैन रखती है। विरह में रात दिन ही मौत का सामान रहता है। दया कर अब तो हे भगवान, आखिर सब्र की भी हद है। जमाना हो गया है दुश्मन, दिल हर घड़ी हैरान रहता है। बल खाए झूठी अलग, मुख पर करत बिहार, मानव चंद्र की गोद में खेलत निर्जल वन में सोती ऐसी सुंदर जैसे मोती में चमकत है। नहीं, यह तो उससे भी अधिक सुंदर है। इस निर्जल स्थान में जो कामनी का वास, जो अंधारी रैन में मरी उगले, क्या विचार रहे हो महात्मा? विद्या के भंडार में तू उपमा दे सकता है एक छोट हजार, लेकिन पवित्र होने चाहिए अपने मनो विचार। गाल पसीजे पक चला, मस्तक फीका और चाटने के लिए मनी उगले। सुंदर मुख, विशाल नेत्र, घुंघराले बाल, चौड़ी छाती, मस्तानी और मन को लुभाने वाला अलौकिक रूप मुझ पर गहरा प्रभाव डाल रहा है। यह चंद्रमुख की शोभा,
यदि ज्ञानी का ज्ञान, योगी का ध्यान और मानी का मान तोड़ने वाली कोई चीज है तो केवल यह रूप। जहां चल जाए तीखे बार, हीरो के वह काम नहीं दे सकते, वह हीरो के नजर कैसे न हो संसार की। इस हुसन आला पर निछावत चंद्र तारा गढ़, तो इसकी शोभा पर ज्ञानी पुरुष विचारों की उलझन को छोड़िए और अपना तात्पर्य प्रकट कीजिए। ओहो, भूल गया, बड़ी भूल हुई। हाँ देवी, तुम कौन हो? मैं कुशल ध्वज ऋषि की एक कन्या हूं, मार्ग से भटकी हुई अनाथ बालिका और संसार के बिसराई हुई दीन जोगिन हूं। अनाथ और कन्या, केवल दो शब्द सोचता हूं। इन दो शब्दों का अर्थ प्रश्न एक और उत्तर दो। कैसा आनंद! तो देवी, इस वन में भ्रम करने का क्या कारण है? क्या अभी तक तुम्हारा पानी ग्रहण नहीं हुआ? हो चुका। कैसे? सदा से आज तक जिसका कि सब वेदों ने गुण गाया, जो विष्णु विश्व और लोक का आधार कहलाया, जिसे 14 भवन और 3 युग भगवान कहते हैं, उसी को बस मेरा जीवन पति प्राण कहते हैं। कल्पना, झूठी कल्पना। मृग के आगे पीछे दौड़ने वाली मृगी क्या धूप में मुट्ठी को बंद करने का इरादा है? बड़ी बाला, इस उच्च प्रकार का प्रेम करके उसका दमन करना चाहती हो। यह कटौती होगी पूरी। इसी तरह विश्वास की आस कागज के फूलों थे तुझसे वो आस की, इसको तरफा दी रहेगी। गर्भदाश आतरी हो नहीं सकती यह पूरी, यह कभी इच्छा तेरी। इच्छा पूरी हो न हो, परंतु वो अपना विचार नहीं छोड़ सकती। एक बार जिसको अपना पति मान लिया, उससे कदापि मुख नहीं मोड़ सकती। ये गाढ़ा रंग है जो चढ़ गया हृदय के दर्पण पर, ये सच्ची कामना है जो पार उतरेगी साधन पर। मरूं इस ध्यान में बेशक, मरण एक बार होता है। सती नारी का जीवन में वरण एक बार होता है। निसंदेह तू अपने ध्यान में मगन हो रही है। अंधे विश्वास के कारण तू अपने जीवन का कर्तव्य खो रही है। परंतु देख, संसार के सुख बार बार नहीं मिला करते। प्रेम के साधन
नित्य इकट्ठे नहीं हुआ करते। जब यौवन की झलक चली जाएगी तो इस दिन को याद करके बहुत पछताएगी। यह है चोवा संतमुख को, यह दीवानी और यह जीवन, यह रंगत है, यह चमक है और यह रूप भरी जादू नित्वन। खड़ा है फूल में जो मनोहर फूल मोती है सुंदर फूल तू पैरों तले पाल होती है। कामी पुरुष आसार संसार के सुख में फंसाकर मुझे सत्य मार्ग से विचलित करना चाहता है और नाशवान कामनाओं का रंग चढ़ाकर मेरे हृदय पर वासना का मैल चढ़ाना चाहता है। नहीं समझा है अब तक तो किस कदर है महान अमला का, ये प्रण है प्राणों से प्यारा, हमेशा महान अमला का। मिले जो राज दुनिया का, अपने वचन पर मोहर दूंगी, तेरी ये सोने की लंका एक प्राण में वार दूंगी। सुंदरी होश कर, आंखें खोल, तेरे ज्ञान पर कोई पर्दा पड़ा है क्या? तुझे दिखाई नहीं देता? तेरे सामने कौन खड़ा है? तेरी कोमल जुबान से जो कड़वे निकलते हैं, तीखे फल हैं जो प्रेम की गर्दन पे चलते हैं। समय आया है ज्ञानी, पाप के रास्ते पर चलते हैं। अनोखी बात यह है जो वज्र भी मुट्ठी में ढलते हैं। क्रोध को मेरे समझ कर है तो बोल कर बेवचन मुझे न जाना दिल तू है कर रावण से जग मेरा काल रहना आया है। देखता हूं और तुझे नहीं, जब तक ये जमी आसमां आपस में मिल जाए, नहीं जब तक ये पर्वतों की चोटियां थर्राकर हिल जाए, नहीं जब तक जल के बदले आंखों से हो रक्त की वर्षा, वहां तक तो मेरी साड़ी का पल्लू छू नहीं सकता। बस आगे अंदर बहुत कुछ सुन चुका हूं। बंद कर अपनी कहानी को, इसे अभी हाल में खोलेगी अपनी जिंदगी को। नीच अभिमानी, तीनों काल का हाल जानने वाली, अपनी स्वामिनी से आंख मिलाए किसके मजाल है? भूल गया तो जन्म पहले कहा, याद कर तो उसी बहरूपिये की डोडी का द्वारपाल था। उस पुराने बात को उठाकर हाथ पर, क्योंकि अब आबू नहीं बन जाए हाथ पर। बाल मेरे साथ चलना मंजूर है। हीरे के अंधे मंजिल को सो दूर है।
तुझे लिए बगैर मैं नहीं जा सकता। शेर का भाव गिद्ध नहीं खा सकता। इस जन्म में तो क्या, लाख जन्म में भी तो मुझे नहीं पा सकता। मैं भी उठाकर ले जाता हूं। मैं उससे पहले अपने आप को दुनिया से उठा दूंगी। हटोगा चौबन, अब अजियाला ना कर। तूने मुझे पूरी चेष्टा से छू लिया है। अब यह शरीर भगवान विष्णु के योग्य नहीं रहा। मैं इसको त्याग कर राजा जनक के घर जन्म लूंगी और सीता के रूप में तेरी मौत का कारण बनूंगी। अछूते केस तूने छू लिए, यहां नापाक हाथों से। अभी करना पड़ा मुझको जलाकर खाक हाथों से। करूंगी मैं तेरे जीवन का किस्सा इन पाक हाथों से। राजा जनक के घर दिखाई देगी, जहां की जान कीजिएगी। करेगी नाश तेरा होके, दुश्मन जान कीजिएगी।